سنا رحمة للعالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى محمد اما بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ All praise and glory belongs to Allah, the creator of this universe, the one who gave us the ability and the permission to know him and to obey him and to worship him and to love him. And the blessings that he has bestowed upon us give us the ability to come to a point where we can be thankful to what we have been given. Allah subhanahu wa ta'ala has given existence in many different levels and planes, as we had mentioned to you before. And these different levels of existence are accessible, that we are able to acquire the understanding and the knowledge of its true reality. The beings who were able to ascend to him and were able to get the closest to what the reality of this universe is, out of all of his creations, the one who was able to achieve this task is Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj. May the peace and blessings of Allah be upon him. And then his holy progeny were the ones who showed humanity that it is quite possible to be able to understand the realities of this universe, and showed us a clear path by which, if you were to tread on it, if you were to walk on it, if you were to live on it, we will also be able to understand what is the reality of this universe. When we came into this world, as we had mentioned to you before, Allah subhanahu wa ta'ala mentions the same in Surah Nahl, and I believe the verse number is 78. He says that, I brought you forth into this world from the wombs of your mothers, while you did not know anything. So the person comes into this world not knowing anything, and then Allah subhanahu wa ta'ala says that, I gave you the ability to hear, I gave you the ability to see, I gave you a heart by which you can become thankful to me. Now he doesn't say that by which you can learn. Jis ayat ki taraf aapka aapke zehn ki tawajjo kar rahe hain, Surah Nahl ki ayat number 78, usme Allah subhanahu wa ta'ala keh raha hai ke jab humne aapko is duniya mein lekar aaye, us waqt aapke paas koi knowledge nahi tha, aapko kisi cheez ke bare mein nahi tha pata. To humne aapko aankhein di, humne aapko sunne ki taqat di, humne aapko dil diye taaki aap shukriya kar sake. Usme woh ye nahi keh raha tha ke aap ilm hasil kar sake, वो कह रहा है कि ताकि आप शुक्र गुजार हो सकें, आप शुक्रिया अदा कर सकें. इसी तरह से जब वो आयत जो हम आपके सामने ऑलरेडी उसका मफहूम बयान कर चुके हैं कि हमने इनको रास्ता दिखा दिया, अब इनमें से या तो कोई शख्स शाकिर हो जाएगा या काफिर हो जाएगा. इसका मतलब यह है कि जब इंसान उस हिदायत के रास्ते के ऊपर चलता है और अपने उन अज़ा को जो खुदा ने उसको दिए हैं, या वो कुव्वतें जो खुदा ने उसको दी हैं, जब उस हिदायत के रास्ते को पाता है, तो हकीकत में हिदायत के रास्ते को पाने को इल्म नहीं कहते हैं, बल्कि वो एक मकाम है जो कि शुक्र का मकाम है.
क्योंकि पॉसिबल है कि कोई शख्स इन तमाम के तमाम आज़ा जो खुदा ने हमें दिए उनको इस्तेमाल करके इल्म हासिल कर लें, लेकिन इल्म हासिल करने के बाद खुदा उसको शाकिर नहीं कहता। सिरात मुस्तकीम पे चलने के बाद और उन लोगों के सिरात पे जिन पे नेमतें नाजिल हुई हैं उनके सिरात पे चलने के बाद, हिदायत को लेने के बाद, खुदा तक पहुंचने के बाद उस शख्स को खुदा शाकिर कहता है। और अगर आलिम की भी कहीं पे बात होती है कुरान में तो खुदा कहता है कि मेरी तमाम मखलूकात में से सिर्फ आलिम ही है जो कि खुशू रख सकता है। और खुशू यानी इल्म का जो मकाम है वो तब हासिल होता है कि जब इंसान के अंदर खौफ खुदा पैदा होता है। अगर खौफ खुदा पैदा न हो उस इल्म से तो खुदा उस शख्स को आलिम तसव्वुर नहीं करता। यानी इल्म फिर एक वसीला बन गया इंसान का हिदायत लेने के लिए, लेकिन वो एक मकाम नहीं है, यानी वो सिर्फ और सिर्फ एक टूल है। उस टूल से आप इस्तफादा कर लेंगे, अगर उस टूल से इस्तफादा किया तो फिर आप शाकिर बन जाएंगे, अगर इस्तफादा नहीं किया तो फिर इंसान काफिर बन जाएगा। और कुफ्र भी हकीकत में वो तमाम के तमाम नेमतें जो खुदा ने हमें दी हैं उसको छुपाने को कहते हैं। अगर इंसान आंख की नेमत को छुपा रहा है तो वो काफिर है, अगर वो दिल की नेमत को छुपा रहा है तो वो काफिर है, अगर वो सुनने की नेमत को छुपा रहा है तो वो काफिर है। यानी खुदा ने ये जो हमें आज़ा दिए हैं, खुदा ने ये जो हमें कुव्वतें दी हैं, जब इसको आश्कार करेगा, आश्कार किस तरह से करेगा, जब उनको उस जगह पे या उस वसीले के तौर पे इस्तेमाल करेगा जो खुदा ने उसको वसीला दिया है जिस चीज़ के मकसद के लिए। तो खुदा ने आंखें दी ताकि आप शाकिर बन जाएं, खुदा ने आपको दिल दिया ताकि आप शाकिर बन जाएं, खुदा ने आपको सुनने की कुव्वत दी ताकि आप शाकिर बन जाएं, यानी ताकि आप हिदायत के रास्ते को हासिल कर कर उस पर चलें और चलने के बाद उस मकाम को हासिल कर लें जो कि कुर्ब इलाही का मकाम है। तो हकीकत में जो कुर्ब इलाही के मकाम पर आएगा वो शाकिर होगा, और जो कुर्ब इलाही के मकाम पर नहीं पहुँच सकता उसको खुदा कुरान के अंदर अहादीस के अंदर क्या कह रहा है कि वो काफिर है। तो इसीलिए अर्ज़ किए जा रहे हैं, आपसे पहले भी अर्ज़ किया था कि सिर्फ़ और सिर्फ इंसानियत दो ग्रोह के अंदर तकसीम होती है, अल्लज़ी खलक़कुम मिनकुम काफिरुन व मिनकुम मोमिन, कि खुदा ने तुम्हें खल्क किया है और तुम में से या तो काफिर है या फिर मोमिन है। इसका मतलब एक और है कि हमें मियार एक और समझ में आया कि इंसान मोमिन तब होता है जब वो शाकिर होता है। क्योंकि कुफ्र यहाँ पे किसके ऑपोजिट आ रहे हैं, ईमान के, लेकिन ईमान भी वो नहीं कि हम कहें कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, बल्कि वो जिसको कि मोमिन कहा जाए, जिसने अपने आज़ा को अपनी कुव्वतों को इस्तेमाल किया, इल्म को हासिल किया, उस रस्ते पर चला, उस रस्ते पर इस्तकामत दिखाई, उस मकाम कुर्ब इलाही को हासिल किया, तो हासिल करने के बाद उसको कहा जाएगा मोमिन, और जो ये काम नहीं करेगा उसको कहा जाएगा काफिर। सही। तो अब हम जो आपसे अर्ज कर रहे थे कि वहाँ पे वापस आपको लेके जाते हैं कि ये जो मारिफत है इसको हमने क्योंकि मौजू बनाया है तो इसके ज़ेहन में बहुत सारी चीज़ें नाम आपके सामने बयान कर रहे हैं, और उसके बयान करने का मकसद ये है कि इंसान को समझ में लग जाए कि इल्म क्या चीज़ है और क्या मार्फत क्या चीज़ है, और मार्फत को किस तरह से पता लगे कि इंसान के अंदर है या नहीं है। सही है। यानी मार्फत एक ऐसी चीज़ है, इल्म ऐसी चीज़ है जो कि जौहर है। जौहर समझते हैं आप? You know what johar is? Johar is something which does not have mass. So it doesn't have any dimensions. So it doesn't have any length, width, height. Right? So something which is not matter, something that cannot be classified into any dimensions, is johar. Okay? Can you think of something which is johar that cannot be classified into dimensions? Air can be quantified. Air can, it looks like air does not have a mass, but it does have a mass because your spirit, your soul,
अल्हम्दुलिल्लाह एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद. सो योर सोल इज अ जौहर जस्ट लाइक इल्म इज अ जौहर जस्ट लाइक मारिफत इज अ जौहर मीनिंग इल्म कैन नॉट बी क्वांटिफाइड इन डायमेंशंस इट कैन नॉट बी क्वांटिफाइड इन लेंथ विद हाइट एंड सो फोर्थ And ma'rifat cannot be quantified in height, width, length, and so forth. And just like that, your soul cannot be quantified in height, width, length, and so forth. What we think of that is inside of our body, that is some sort of a mist or some sort of... Again, ek rooh jo hai, jisse humare tasavvur mein aati ke, wo ek bukhar ki tarah hai, jisna ke aap kehne ke bukhar yani wo tap nahi jo hume chad jata hai, yani bukhar यानी एक वो धुंध की तरह है एक मिस्ट की तरह है. हकीकत में रूह ऐसी नहीं है. रूह की अगर सिंख ढूंढी जाए तो वो सिंख उसकी जौहर से है और ज़्यादा उसकी हरकत जो है वो उसी जौहर यानी इल्म के साथ मुताबिकत रखती है. यानी रूह की हरकत जो है वो जिस तरह से इल्म की हरकत है उस तरह से है. रूह की हकीकत इल्म से ज़्यादा नज़दीक है बजाय मादे के. सही है. तो ये अब हमारे तसव्वुरात के लिए ये एक अच्छी चीज़ है कह देना कि आपकी रूह आपके जिस्म में है. लेकिन हकीकत यह है कि रूह जिस्म में नहीं है. वो एक और आपके वजूद का हिस्सा है या दर्जा है जिसको जिस्म मिसाली कहते हैं जो कि आपके जिस्म जैसा लगता है लेकिन है नहीं. और वो भी एक ही सिंख मादे की सिंख से है लेकिन वो मादा बहुत ज़्यादा लतीफ़ है जिसकी वजह से हम रूह को समझते हैं कि वो एक बुखार की तरह है या एक मिस्ट की तरह है. सही है. तो हकीकत में जो इंसान की एसेंस है द एसेंस ऑफ द ह्यूमन बीइंग्स आर एक्चुअली नॉन मैटर एंड इफ इट कैन बी क्लासिफाइड क्लोज टू एनीथिंग इट इज़ क्लोज टू नॉलेज एंड द मूवमेंट ऑफ दैट एसेंस इज ऑल्सो लाइक द मूवमेंट ऑफ द नॉलेज. इफ यू थिंक अबाउट अ मैन वुड एलिवेट इटसेल्फ How and a man would fall itself, how it is with the attention of that person. That as soon as the person's attention is towards something which is high, the person gets elevated. As soon as the person's attention is towards something low, the person falls. Ki insaan ki tawajjuh jab kisi ek cheez jo ke aali hai ya alu hai ya jiske andar saud hai जो कि ऊंची है जो कि कह सकते हैं आप हकीकी है जब इंसान की तवज्जो उन चीज़ों की तरफ जाती है तो आप कहते हैं कि इंसान के अंदर रुश्त आया यानी इंसान ने रुश्त किया. ये किस तरह से रुश्त आया ये हरकत कैसे हुई ऊपर की तरफ जाने की आला अलीन की तरफ जाने की सऊदी ये मूवमेंट कैसे हुई ये उसकी तवज्जो से हुई. यानी जैसे उसकी तवज्जो खुदा की तरफ गई उसने अपने आप को बाला किया. समझते हैं बाला किया यानी अपने आप को उसने बढ़ाया उसने अपने आप की उसके अंदर तरक्की हुई वो आला हो गया. आला अब उस अंदाज में नहीं जिस तरह से हम कहते हैं सुभान रब्बी अल आला व बिहम्द लेकिन वो ऊंचा हो गया वो अच्छा हो गया. जैसे आपकी तवज्जो एक पस्ती की तरफ गई तो इंसान गिर जाता है जैसे उसकी ऊंचाई की तरफ गई तो वो ऊंचा हो जाता है बड़ा हो जाता है. सही. तो दुनिया को क्या कहते हैं दुनियाए दनिया यानी दुनिया जो है वो एक पस्त चीज है. तो इंसान की रूह की तवज्जो जब दुनिया की तरफ होती है तो वो पस्ती की तरफ चला जाता है और जब उसकी तवज्जो खुदा की तरफ होती है तो वो आला अलीन तक चला जाता है या तरक्की करता है या बेहतर हो जाता है या कमाल की तरफ जाता है या कमाल हासिल कर लेता है. तो हकीकत में फिर रूह की जो सिंख बनता है या जिससे आप उसको कह सकते हैं कि आप उसको मिला सकते हैं निस्बत दे सकते हैं वो है इंसान की तवज्जो या आप अगर उसको लफ्ज देना चाहें इल्म का. अब इल्म की हकीकत क्या है अगर इल्म की हकीकत पता लग जाए तो फिर इंसान को अपनी रूह की हकीकत पता लग जाएगी. लेकिन मुतासिफाने हम ऐसी चीजें जिसको खुद अपने आप के बारे में नहीं पता लेकिन वो कोशिश ये कर रहा है कि बाकी सब चीजों के बारे में पता लग जाए. अगर आपसे पूछा जाए आप कौन है तो आप कहेंगे कि मैं अगर आपसे पूछा जाए कि आप कौन है और आपने मसलन
उलमा कराम की जो है वो स्पीचेस वगैरह सुनी हुई है, और हमारे माशाल्लाह खुदा उलमा हक को जो है वो सलामत रखे जिन्होंने आपकी सतह को बुलंद किया है। तो पहले तो आप ये कहेंगे ना कि मैं यही जिस्म हूँ, लेकिन अब वो स्पीचेस सुनने के बाद आप कहेंगे कि हमारी हकीकत क्या है, रूह है। तो आपसे अगर कोई ये पूछ रहा है अच्छा आपकी हकीकत रूह है, तो फिर रूह क्या चीज है? फिर आप कहेंगे कि मुझे पता नहीं है। लेकिन आप बहुत सारा हदीसें कोट कर देंगे, मसलन मन अरफा नफ्सहु फकद अरफा रब्बा, कि जिसने अपने नफ्स को समझ लिया उसने अपने रब को समझ लिया। आप बहुत सारी इस तरह से अहदीस को कोट कर देंगे जिसके अंदर लफ्ज नफ्स का होगा या रूह का होगा या कल्ब का होगा। लेकिन अगर कोई आपसे ये पूछ ले कि भाई रूह क्या चीज़ होती है, तो हमें पता नहीं होगा। तो हकीकत यह है कि ना तो हमें हकीकत इल्म का पता है और ना ही हमें हकीकत रूह का पता है। अगर हमें हकीकत इल्म का नहीं पता, तो फिर इसका मतलब ये भी है कि हमें हकीकत मारफत का नहीं पता। और क्योंकि हमें हकीकत मारफत का नहीं पता, इस वजह से ये जो हमने आपके सामने टॉपिक शुरू किया ये भी कभी तकमील नहीं होगा। लेकिन जो हमारा मकसद है वो ये है कि आपकी रूह की तवज्जो उस मारफत की तरफ चली जाए जो कि मारफत इलाही है। और जब इसकी तवज्जो मारफत इलाही की तरफ चली जाएगी, और अगर किसी जगह तक वो पहुंच जाएगी, तो उसके बाद फिर उसके अंदर आसार पैदा होंगे। उन आसार से आपको समझ में आ सकती है कि वो चीज जिसकी हकीकत के बारे में आपको पता नहीं है, लेकिन आया वो है या नहीं है। समझ रहे हैं? जिस तरह से आपके हो सकता है एक बीमारी हो अंदर, आपको नहीं पता कि वो बीमारी क्या चीज है, लेकिन दर्द होती है ना, तो दर्द आपको ये अलार्म देती है, ये इंडिकेशन देती है, निशानी देती है कि अंदर कोई चीज खराब हुई हुई है, सही ना? तो हम क्या करेंगे कि आपको इस टॉपिक के आखिर तक कुछ ऐसे आसार बता देंगे कि अगर हम मार्फत की हकीकत तक नहीं भी पहुंच सके, तो उन आसार को देख के हमें इतना पता लग जाना चाहिए कि हमारे अंदर मार्फत है या नहीं है। हकीकत को हम ना पहचाने डजंट मैटर, लेकिन आसार जब पता लग जाए, अगर वो आसार हैं तो इसका मतलब है, अगर आसार नहीं है तो इसका मतलब है कि वो हमारे अंदर नहीं है। सही? तो जब हम इस दुनिया में, खुदा कह रहा है कि आपको कुछ नहीं था पता, जाहिल। अब इंसान के लिए ये जो लफ्ज जाहिल का है, ये उसे अच्छा नहीं लगता कोई कहे कि तुम जाहिल हो। उसको ये अच्छा लगता है कि कोई उसे कहे कि तुम आलिम हो। उसे ये नहीं अच्छा लगता कि कोई कहे कि तुम जाहिल हो। तो खुदा ने फितरत के अंदर हकीकत में एक मेल पैदा किया इल्म की तरफ, यानी तवल्ला पैदा किया इल्म की तरफ, और तबर्रा पैदा किया है जहल की तरफ। यानी इंसान फितरतन जहालत से क्या करता है, नफरत करता है, और फितरतन इल्म से क्या करता है, मोहब्बत करता है। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इतनी चीज हमें दे के भेजा है, लेकिन ये सिंख फितरत की इल्म से नहीं है। क्योंकि रसूल ने भी कहा ना कि जो शख्स भी इस दुनिया में पैदा होता है, एनी वन हु इज बोर्न इन टू दिस वर्ल्ड is born on the fitrat of Islam. So therefore this person is bringing something, but this what he or she is bringing is not knowledge. These are actually inclinations of Islam that the person brings, and it is the father or the mother that converts that person into a Christian or a Jew, according to the tradition of the Prophet. So iska matlab hai ki ilm aur fitrat ye dono mukhtalif cheeze hain. क्योंकि अगर ऐसा होता कि फितरत को इल्म के दायरे में ले आते, तो फिर अल्लाह सुब्हानहु व तआला ये ना कहता कि जब हमने तुम्हें इस दुनिया में भेजा तो तुम्हें कुछ नहीं था पता, सही ना? और रसूल भी कहते हैं कि जो शख्स इस दुनिया में पैदा होता है वो फितरत इस्लाम पे पैदा होता है। तो अगर वो फितरत इस्लाम को लेकर आता है, तो फिर खुदा ये ना कहता कि तुम्हें कुछ नहीं था पता। इसका मतलब फितरत और चीज है, और इल्म और चीज है, और मारिफत क्या और चीज है। जैसे कि अर्ज किया कि इल्म और मारफत दोनों सेम
नहीं है, लेकिन अब इसकी एक्चुअल हकीकत क्या है? जौहर की हकीकत को हवा से खमसा दर्क नहीं कर सकते, सही? जौहर की हकीकत को कौन दर्क कर सकता है? खुद जो जौहर हो। तो इसलिए अपनी हकीकत को कौन सिर्फ और सिर्फ दर्क कर सकता है? जो खुद अपनी हकीकत को जौहर के जुमरे में ढूंढे। अगर इंसान अपनी हकीकत को इसी मादा के जुमरे में ढूंढने लगेगा, इस दुनिया में ढूंढने लगेगा हवा से खमसा से, उसे अपना आप नहीं मिलेगा। लेकिन वो जो कि खुद उसकी रूह जौहर है, अगर जौहर की दुनिया में ढूंढने लगेगा तो फिर हो सकता है किसी शख्स के लिए पॉसिबल है कि ये फिर हदीस उसके लिए सादिक हो जाए कि मन अरफा नफ्सहु फकद अरफा रब्बहु, सही? तो इंसान के अंदर एक नेचुरल इंक्लिनेशन है इल्म की तरफ और नेचुरल इंक्लिनेशन है किसकी तरफ? जो नफरत है किसकी तरफ? जहल की तरफ, सही? अब जब वो इस दुनिया में आया, उसके पास कोई इल्म नहीं था। इसके साथ साथ अगर आप देखें कि बच्चे के पास एक और चीज होती है जो कि फितरी नहीं है, जो कि उसे आप फितरी चीज नहीं कह सकते, वो है कि उसके पास इंस्टिंक्ट होती है कि मुझे इस वक्त भूख लगी है तो मुझे दूध पीना है। आते हैं द चाइल्ड, एज सून एज द चाइल्ड इज बोर्न, द चाइल्ड गेट्स हंग्री, द चाइल्ड नोज। नाउ वी आर यूजिंग द वर्ड नोज, बट एक्चुअली इट इज द चाइल्ड्स इंस्टिंक्ट दैट टेल्स द चाइल्ड दैट यू नीड टू ड्रिंक मिल्क, राइट? It is my instinct that tells me that you are thirsty. Instinct ये कैसी चीज है? आपकी गाड़ी है ना, तो गाड़ी में ऑयल की बत्ती जल जाती है। ऑयल की बत्ती जल गई तो कैसे क्या पता लगेगा इस ऑयल की बत्ती जलने से कि आपकी गाड़ी को क्या चाहिए? ऑयल चाहिए, राइट? फिर होता है कि गैस की बत्ती, वो फ्यूल की बत्ती जब चली जाती है तो फिर आपको पता लगता है कि भाई इसमें आपको पेट्रोल डलवाना है, सही? इस तरह से जो इंस्टिंक्ट है इंसान की, वो उसके जिस्म के साथ है, और उस जिस्म के अंदर जब भी किसी चीज की कमी होती है तो उसकी तबीयत उसको बताती है कि तुम्हें इस चीज को क्या करना है, हासिल करना है या इस चीज के पास जाना है। तो जब जिस्म के अंदर वो शुगर लेवल लो हो जाता है और फिर आपको एक भूख का एहसास होता है, वो इंडिकेशन क्या होती है कि वो फ्यूल की बत्ती ई पे चली गई है और आपको इंडिकेट ये कर रही है कि आप इसके अंदर खाना डालें, फ्यूल डालें। तो फिर हकीकत में तबीयत भी जो है उसको आप इल्म के जुमरे में नहीं ला सकते, सही? अभी हम क्या कर रहे हैं? प्रोसेस ऑफ एलिमिनेशन कर रहे हैं, ताकि हम जितना प्रोसेस ऑफ एलिमिनेशन से गुजरेंगे हम उस हकीकत के ज्यादा नजदीक होते जाएंगे, सही है? तो इंस्टिंक्ट या तबीयत भी इल्म के जुमरे में नहीं आती, देयरफॉर वो मारफत के जुमरे में नहीं आती, वो जौहर हैं दोनों, और फितरत भी इल्म के जुमरे में नहीं आती, सही है? क्योंकि ये वो चीजें हैं कि जो इंसान लेकर आता है, और अल्लाह सुब्हान तआला कह रहा है कि जब तुम इस दुनिया में आए तो तुम्हारे पास कोई इल्म नहीं था, हमने तुम्हें आंखें दी, हमने तुम्हें सुनने की ताकत दी, हमने तुम्हें दिल दिया ताकि तुम शाकिर बन जाओ, सही? ये मुकदमा अभी तक साथ है मेरे? Right, you guys are with me? You understand what I'm saying in Urdu? Yes? Little bit? Okay, so basically instincts cannot be quantified or cannot be put into the folder of ilm, because Allah Subhanahu wa Taala is saying when you come into this world you don't know anything, but we know that the child can tell that if he or she is hungry should go towards milk. No one has taught that child. So that means that the child comes into this world with instinct and also with that nature which is fitratullah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah, that Allah Subhanahu wa Ta'ala has created human beings with the same inclinations as Allah Subhanahu wa Ta'ala, and there is no change in our creation. Okay? So what happens to us when we go, when we are born after that, we see everything where? Where do we see everything? Yesterday we mentioned that to you.
We see everything inside of our own self. ठीक है ना? हम एक dimension के अंदर चीजों को देखते हैं जब हम इस दुनिया में आते हैं. देखते हैं यानी अपनी उन्हीं आंखों को जो खुदा कह रहा है कि मैंने तुम्हें दी, शायद तुम शाकिर हो जाओ. और जब हम किसी चीज को सुनते भी हैं, जो तसव्वुर आता है उस चीज का, वो भी हमारे जहन में ही आता है, हम उसे बाहर नहीं देख पाते. साथ हैं? और ना ही हमें उसकी कोई तारीफ पता होती है कि वो क्या चीज है. मसलन आग, बच्चे ने देखी आग का जो जो चीज इमेज बनेगा वो उसके अंदर ही बनेगा, बाहर नहीं बनेगा. और उसको वो आग का पता नहीं कि वो क्या चीज है. नहीं? फिर दूसरा स्टेप ये होता है कि बंदा दूसरी डायमेंशन में जो है वो चीजों को देखने लगता है कि उसको वो चीजें बाहर नजर आती हैं. बाहर कहां से, किस तरह से नजर आती हैं? बाहर उसे नजर आती हैं जब वो किसी एक चीज की मुनासिबत से दूसरी चीजों को देखता है. नहीं? जब एक चीज की मुनासिबत से दूसरी चीजों को देखता है तो आहिस्ता आहिस्ता उसे ये पता लगने लग जाता है कि ये चीज नजदीक है और वो चीज दूर है. सो द चाइल्ड स्टार्ट्स टेकिंग अ पॉइंट ऑफ रेफरेंस एंड विद दैट पॉइंट ऑफ रेफरेंस इज एबल टू टेल समथिंग इज फार एंड समथिंग इज व्हाट नियर. ठीक है? उसको खुद हत्ता अपना जो जिस्म भी है अगर वो शीशे में देख ले, उसे पता नहीं लगता कि वो क्या है. वो जिस्म देखेगा तो डर जाएगा, जैसे समझेगा कि कोई और चीज है. सही? तो अब ये जो दो डायमेंशन के अंदर वो बच्चा आ जाता है तो वो कर क्या रहा है, उसका ये जो प्रोसेस है वो क्या कहलाया जाएगा? वो इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर रहा है. तो पहला हम काम क्या करते हैं, हम इंफॉर्मेशन को क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं जो हमारे बाहर है. अब जो हमें पता लग गया इस बात का कि वो चीजें हमारे बाहर है, वो हमारे अंदर नहीं है. हम उस इंफॉर्मेशन को जब कलेक्ट करते हैं उसके बाद आपके ख्याल में क्या प्रोसेस आएगा? इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने के बाद उसकी फिर प्रोसेसिंग होती है. प्रोसेसिंग के अंदर वो पॉइंट ऑफ रेफरेंस होता है, प्रोसेसिंग के अंदर डायमेंशंस होती हैं, प्रोसेसिंग के अंदर नियर और फार होती है. सही है? अच्छा, उस प्रोसेसिंग के बाद फिर इंसान जो तीसरी स्टेज में पहुंचता है, जब उसके पास पॉइंट ऑफ रेफरेंसेस आ जाएं, मेयार आ जाएं, वो फिर उन मेयारात की वजह से चीजों को समझता है. आफ्टर द कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन एंड देन प्रोसेसिंग दैट इंफॉर्मेशन विद द पॉइंट ऑफ रेफरेंसेस एंड सो फोर्थ, the person comes to that third level where the person starts what? Understanding. Sahi? Hai ab aap is cheez ko knowledge kahenge ya abhi aur koi stage aani chahiye? Yani abhi bachcha jo hai wo jab is stage pe pahunch jata hai to wo kehta hai ki ye abhi knowledge nahi hai. Ye knowledge kab banega? Jab main experiment karunga. यानी जब मैं ये कह सकूंगा अपने प्रोसेसिंग के अंदर कि ये चीज सही है और ये चीज गलत है, तब मैं उसको जाके कहूंगा कि ये नॉलेज है. सही? अच्छा, अब ये जो प्रोसेसिंग के पार्ट के अंदर एक और चीज होती है, ये प्रोसेस करना इंफॉर्मेशन को, वो किससे सीख रहा होता है? माँ बाप से सीख रहा होता है. और माँ बाप से वो सिर्फ और सिर्फ मिमिकिंग से सीखता है. आप कैसे बैठे हैं वो समझ जाता है कि बैठने का तरीका ये होता है. आप कैसे उससे बात करते हैं वो समझ जाता है कि बात करने का तरीका ये होता है. यानी वो उसकी नकल उतारेगा. तो पहले 5 से 6 साल बच्चा जो है वो ये जो प्रोसेसिंग का और कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन ये सारी चीजें कर रहा होता है. उसके बाद सिर्फ एक और एक एक सिर्फ चीज होती है उसके अंदर, वो क्वेश्चन नहीं करता, वो सिर्फ और सिर्फ क्या करता है? ऑब्जर्व करता है और मिमिक करता है. यानी अगर बाप चीखा वो समझता है बस वो भी चीखेगा. अगर माँ ने मसलन क्या किया, मसलन बाप के सामने बाप की कोई माजल्ला अगर इंसल्ट कर दी तो वो ये मिमिक करेगा कि बाप की भी इंसल्ट की जा सकती है. नहीं, 5 से 6 साल की एज तक इंसान सिर्फ मिमिक कर रहा होता है. अगर वो देखता है कि बाप नमाज पढ़ रहा है
तो ये नहीं पूछेगा नमाज क्या चीज़ है और क्यों है और क्या नहीं है, वो जाके खड़ा हो जाएगा नमाज शुरू कर देगा। अगर बेटी देख रही है कि माँ ने हिजाब पहना हुआ है तो ये नहीं पूछेगी हिजाब क्या चीज़ है और ये सब कुछ नहीं, वो बेसिकली उसी चीज़ की नकल उतारेगी, वो भी हिजाब पहन लेगी। तो फिर बेसिकली ये हो रहा है कि वो शख्स अब अपनी जो एनवायरमेंट बाहर देख रहा है उस पर उसने दो हस्तियों पर क्या किया हुआ है, उनको मेयार बनाया हुआ है इस इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने का। और वो दो मेयार उसके पास क्या हैं, माँ और बाप। अब ये माँ और बाप इसी वजह से रसूल ने कहा ना कि माँ और बाप हैं जो कि उसे या यहूदी बना देंगे या ईसाई बना देंगे, क्योंकि वो हर एक चीज जो कि माँ बाप कर रहे हैं उसकी सिर्फ और सिर्फ वो नकल उतार रहे हैं। अब जैसे जैसे वो बच्चा थोड़ा बड़ा होता है, 7 साल की एज आती है, 8 साल की, अब ये प्रोसेस हम भी इससे गुजरे हुए हैं। आपको बताने की ये कोशिश कर रहे हैं, ये जो हमने डेटाबेस कलेक्ट किया है और हमने ये जो सारी परसेप्शन बिल्ड की है और इस परसेप्शन के मुताबिक हम जिन चीज़ों को हकीकत समझते हैं वो किस तरह से ये प्रोसेस चलता है, सही। अब अगर माँ बाप से उसने नकल उतार के उसने इन इन मेयारात को हासिल कर लिया, वो 7 से 8 साल की एज में जब आता है तो इसी प्रोसेस को वो चलाता रहता जब तक के वो बालिग नहीं होता। जब वो बालिग होता है तो फिर बलूग के बाद उसके जहन के अंदर सवाल उठने लगते हैं कि हो सकता है कि जिन माँ बाप की मैं नकल उतारी जा रहा था और जो वो मेरे मेयार थे, हो सकता है कि क्या वो गलत हो। फिर वो सवाल आपसे पूछने लगता है, बाबा ये हम मातम क्यों करते हैं, हो सकता है उससे पहले भी पूछे। लेकिन बलूग के बाद आप अगर उसको जवाब नहीं दे पाएंगे ना कि हम मातम क्यों करते हैं, तो फिर यहां से वो शख्स हो सकता है कि अपने ट्रैक से हटने लगे। अगर आप उसे पूछेंगे, मसलन हम में से किसी ने पूछा अपने माँ बाप से कि अब बाबा हम मातम क्यों करते हैं, तो पाकिस्तान में जब हम बड़े हो रहे थे किसी से पूछा कि हम आज़ा क्यों करते हैं, यानी 20-25 साल का भी इंसान हो जाता है, 40 का भी होता है, कभी उसने ये सवाल नहीं पूछा होता कि हम अज़ा क्यों कर रहे हैं, ये जो मातम है ये मातम क्यों कर रहे हैं। तो हमारा एक और मकसद जो इन सारी बातों को आपके साथ करने का है वो ये है कि हमारे दरमियान में जो इख्तलाफात आ चुके हैं, वो इख्तलाफात जो आज़ादारी की बिना पे हैं, वो इख्तलाफात जो फ़ज़ाइल इमाम अली अलैहिस्सलाम की बिना पे हैं, वो इख्तलाफात जो दीन और सियासत एक है या नहीं है उसकी बिना पे हैं, तो इन इख्तलाफात को समझने के लिए हमें समझना पड़ेगा कि हम जिस जगह पे अभी पहुंचे हैं कैसे पहुंचे हैं। इसके अंदर ज़रूरी है कि हम इन चीज़ों की तरफ दिक्कत करें कि हमने अगर एक चीज़ को हकीकत समझ लिया तो क्यों हकीकत समझाएं, और इस चीज़ को जो कि अब हम हकीकत समझ चुके हैं, इस हकीकत से हम किस तरह से इसको क्या हो सकता है इस हकीकत को समझें कि वो है या नहीं है। अब मातम हम करते आए, हमने देखा कि फॉर एग्जाम्पल पंजाब में जब हम बड़े हुए तो हमने देखा मातम दो हाथ से करते हैं, यानी जो हमने नकल उतारी वो दो हाथ के मातम की उतारी। जब हम किसी और जगह पे गए जो कि इंसान पाकिस्तान में ज़्यादातर मूवमेंट नहीं होती उसकी, वो जिस जगह में बड़ा हुआ वहीं पे बड़ा होता है और उन्हीं चीज़ों को देखता है, उसी कल्चर से वाकिफ होता है। लेकिन फॉर एग्ज़ाम्पल वो बंदा पंजाब से उठा कराची में आया, कराची में आया, हो सकता है उसने देखा कि एक हाथ से मातम हो रहा है। अब उसने क्या किया कि ये मेरे जैसे क्या नहीं है, नहीं है। जिस मियार पे उसने मातम को रखा हुआ था वो दो हाथ से था, जिसको वो हकीकत समझता था मातम की वो दो हाथ से था, लेकिन जब कराची पहुंचा तो उसने देखा कि मातम एक हाथ से हो रहा है, तो इसका मतलब है कि ये वो उस हकीकत से जो उसके जेहन के अंदर है मुख्तलिफ है, इसका मतलब है कि ये मेरे जैसे नहीं है। होना अब क्या चाहिए था कि ये किस तरह से ये शख्स अपने आप को उनसे जुदा ना करता, वो ये था कि अगर वो मातम की हकीकत के बारे में अगर उसे पता होता कि मातम की हकीकत क्या है, तो फिर वो उन मेयारात के मुताबिक अपने आप को उन लोगों से जुदा ना करता। इसी तरह से बाकी भी आज़ा के हमारे रस्म व रिवाज हैं जो कि मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ होते हैं, मुख्तलिफ जगहों पर, यानी अगर आप ईरान में चले जाएँ वहाँ पर आज़ा के रस्म व रिवाज मुख्तलिफ हैं, इराक़ में मुख्तलिफ हैं, पाकिस्तान में बल्कि इस तरह से है कि अता सेंटर सेंटर से रस्म व रिवाज मुख्तलिफ आते हैं। अब जहाँ पर हम मसलन फॉर एग्ज़ाम्पल ट्रैवलिंग में जाते हैं उनसे पूछ लेते हैं, भाई आपकी क्या तरतीब है,
होती है ना मसाइब की तरतीब, उनसे पूछ लेते हैं कि आप हमें तरतीब बता दें ताकि हम उसी तरतीब से मसाइब को पढ़ें, क्योंकि उस तरतीब से अगर नहीं पढ़े तो फिर वो जो लोग आज़ादार होते हैं वो समझते हैं कि कोई चीज़ ख़राब हो गई है, कोई चीज़ हकीकत से हट गई है और कहीं पे मसला आ गया। तो ये जो रस्म व रिवाज है इनकी क्योंकि हमें हकीकत के बारे में दर्क नहीं है, इस वजह से जब हम मुख्तलिफ चीज़ों को देखते हैं तो हम समझते हैं कि वो लोग हमसे मुख्तलिफ हैं। हकीकत क्या है कि वो लोग सेम हैं। ये उनके माँ बाप है जिन्होंने दो हाथ से मातम किया था, और आप जिनको देख रहे हैं जो एक हाथ से मातम कर रहे हैं ये उनके माँ बाप है जिन्होंने एक हाथ से मातम किया था। और इन दोनों शख्स, ये दोनों जो शख्स हैं ये अपने ही माँ बाप की क्या उतार रहे हैं, नकल उतारे, और अभी तक उतारते हैं और कभी माँ बाप से ये पूछा नहीं कि माँ बाप बता दें कि मातम की हकीकत क्या है। लेकिन हमारे बच्चे जो यहाँ पे बड़े हो रहे हैं वो हमसे ये सवाल जरूर करते हैं। अगर हम उनको इन सवालों के जवाब नहीं देंगे तो ये बच्चे मातम करना छोड़ देंगे। और हकीकत भी यही है कि ये जो आप आगे ना कैनेडा के अंदर, और वो कहते हैं कि जी हमें 150 या 250,000 इमिग्रेंट्स चाहिए हर साल, वो कह रहे हैं मतलब उनकी वरना पॉपुलेशन कम हो जाती है ना, 25 मिलियन नीचे चली जाएगी। तो वो जो आपको कैनेडा बुलाते हैं आप उनके मकसद नहीं होते, आपको वो मकसद नहीं बनाते। वो कहते हैं ये बंदा आएगा जो भी नॉलेज लेके आए, वसाइल उसने उसी दुनिया के लिए, और ये बजाय इसके कि हम उन वसाइल को चुराते हमने तो उस बंदे को बुला लिया, तो बेसिकली क्या किया, उसी दुनिया के उसी मुल्क के हमने वसाइल को एक तरह से क्या किया, चुरा लिया। बजाय इसके कि इनको पता लगे कि हम चुरा रहे हैं, हम मुख्तलिफ ममालिक से उनके वसाइल, बजाय इसके कि उनको पता लगे हम चुरा रहे हैं हम उनको कहेंगे इमिग्रेशन हमारे लिए आ जाओ, और हम उन्हीं मुल्क के वसाइल को चोरी कर रहे होंगे ताकि वो आके इस हमारे मुल्क की तकवियत करें उन वसाइल से जो उन्होंने उधर सीखे। वो मकसद हम लोग नहीं होते, वो अगर हम इस मुल्क में बुलाते हैं और आपको इमिग्रेशन देते हैं उनका मकसद आपके नौजवान होते हैं। कहते हैं कि ये लोग आएंगे 20-25 साल के बाद ये यहां से चले जाएंगे, वो वसाइल से हम इस्तेफादा कर लेंगे, उसके बाद फिर इनकी ये जो नई जनरेशन है इनको हम टारगेट करेंगे और इस नई जनरेशन को हम अपने जैसा बना देंगे। क्योंकि ये जो नई जनरेशन है इनसे सवाल पूछेगी कि हमारे रस्म व रिवाज, हमारी हमारे अकायद, हमारे असूल, हमारी वैल्यूज, एथिक्स क्या है, उनके पास जवाब नहीं होगा। तो फिर ये जब जवाब ढूंढने निकलेंगे उनको सिर्फ हम लोग ही नजर आएंगे और कोई नजर नहीं आएगा। तो पहली जनरेशन इनकी हम अगर नहीं भी ले सके तो दूसरी हमारी है। तो आप देखें कि यहाँ पे जो 40-50-60 साल से इमिग्रेशन हो रही है उसमें से हमारी कितनी जनरेशन ज़ाया हो गई जिनका कि आपको पता भी नहीं लगेगा कि वो मुसलमान हैं या नहीं है, उनके तौर और तरीके से आपको बिल्कुल नहीं पता लगेगा कि वो सैयद हैं या नहीं है, यानी वो कंप्लीटली असिमिलेट हो गए हैं इस दुनिया के कल्चर के अंदर। क्योंकि हम अपने बच्चों को जवाब नहीं दे सके कि ये चीजें जो हम करते आ रहे हैं इसकी हकीकत क्या है। एक ये नुकसान, दूसरा ये नुकसान कि हमने अपने आप को डिवाइड कर लिया। हालांकि अगर हकीकत को पता लगे इंसान को कि हकीकत क्या है अज़ा की, तो हम डिवाइड ना हो बल्कि हम मुत्तहिद हों। अज़ा की हकीकत को जानने के लिए इंसान को पता होना चाहिए कि ये जिन जिन हकीकतों तक मैं पहुंचा उसका प्रोसेस क्या था, ताकि उस प्रोसेस को देख के पता लग जाए कि कौन कौन सी ऐसी चीज है जिसको कि मैं अब चैलेंज करके बदल सकता हूं। इमाम अली की हदीस याद है जो हमने आपको बताई थी, अभी हमने जिस जगह पे आपको छोड़ा अभी वहीं पे वापस आएंगे, 14 साल की एज तक छोड़ा अभी, ठीक है, उससे आगे ना जाएगा। इमाम कहते हैं अल इस्लाम हुआ तस्लीम, व तस्लीम हुआ यकीन, वल यकीन हुआ तस्दीक, व तस्दीक हुआ इकरार, वल इकरार हुआ अदा, वल अदा हुआ अमल। सही है, ट्रांसलेशन क्या बनती है ये अब हमारे लिए मुश्किल है कि बंदा ये कहे कि वो शख्स जो कि मुसलमान है जिसका कि कुरान अरबी जबान में आया है, जिसके कि इमाम
अरबी जबान बोलते रहे और उन्होंने अहादीस अरबी जबान में दिए, अब हमारे लिए ये मुश्किल आ गई कि हमें ज़रूरत महसूस होती है कि हम उस अरबी जबान का तर्जमा क्या करें, उर्दू में कर दें। और फिर जिस भी तरह से हम तर्जमा करेंगे आप कहेंगे कि ये वही है, तो फिर क्या होगा कि एक ना कि सिर्फ तफसीर बिर्राए के लिए जगह खुलती है, दूसरी ये कि हमारी समझ में भी इख्तलाफ आ जाता है। जब समझ में इख्तलाफ आ जाता है तो फिर हम अमल भी जब करेंगे तो मुख्तलिफ करेंगे, अमल मुख्तलिफ करेंगे तो फिर दोबारा हमारी डिविजन्स होती रहेंगी। अलबत्ता इमाम कहते हैं कि इस्लाम हकीकत में तस्लीम ही है और तस्लीम हकीकत में यकीनी है और यकीन हकीकत में तस्दीक ही है और तस्दीक हकीकत में इकरार ही है और इकरार हकीकत में अदा है, यानी अमल को अदा करने की जिम्मेदारी और अमल को अदा जिम्मेदार करने की जिम्मेदारी हकीकत में खुद ही अमल है। अब ये प्रोसेस उन्होंने अमल का किस तरह से डिस्क्राइब किया है कि अगर आप चाह रहे हैं कि इस प्रोसेस को देखना कि गलती कहां पे है, मसला कहां पे है, तो इमाम ने आपको ऐसी इक्वेशन दे दी है कि इस इक्वेशन को देख के आप अपने तमाम के तमाम इख्तलाफात जो इस्लाम के बिना पे हैं उनको हल कर सकते हैं। कल आपको बताया था इनकलाबी कितने लोग थे, नहीं ना कि आप लोगों ने देखा हो क्योंकि फोल्डर तो चौथा बन गया था कंफ्यूज्ड का, तो हम तो सारे उसी में तीन बताए थे ना, एक इनकलाबी बताया था, एक मौलाई बताया था और एक मॉडरेट मुसलमान बताया था। ये तीन फोल्डर्स बताए थे जिसमें हम एक दूसरे को क्या करते हैं, डिवाइड कर देते हैं। अभी जो हम तीन फोल्डर्स में एक दूसरे को डिवाइड कर देते हैं, आपको एक और चीज़ बताते हैं और फिर इसी हदीस के हवाले से देखते हैं कि अगर हमें थोड़ी सी ये बात समझ में आ जाए। हम एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं मुरीद, राइट, हम एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं मुरीद, एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं गुलाम, एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं शिया, सही ना, तीन हो गए ना, एक मुरीद, एक गुलाम और एक शिया। मुरीद यानी हमारे जो जहन में आता है पीरी और मुरीदी, नहीं फॉलोअर तो फिर भी होता, मुरीद यानी अगर आप अरबी में देखें तो ये इरादा, ये जो हम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर-रिज्स अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आली मुहम्मद। मुरीद उस शख्स को कहते हैं जो कि किसी दूसरे शख्स के लिए इरादा रखता है या अकीदत रखता है। गुलाम उस शख्स को कहते हैं जो कि खुद से कुछ ना रखे, सारा का सारा उसका जो है मालिक का हो, और अगर वो काम करे तो वो कराहत के साथ करे, वो हो सकता है कि किसी काम को ना करना चाहे लेकिन करे क्योंकि उसके पास खुद से कोई इख्तियार नहीं है, जो कुछ उसके पास है वो मौला का है। तो गुलाम अगर कोई काम करेगा भी, हो सकता है वो करना ना चाहे लेकिन वो करेगा क्योंकि उसके पास खुद से क्या कुछ नहीं है, सब कुछ जो है वो मौला का है। शिया कैसे होता है, शिया वो होता है जो इख्तियार से गुलाम बन जाता है, शिया वो होता है जो कि खुद से, खुद अपने इख्तियार से क्या बन जाता है, मौला बन जाता है, गुलाम बन जाता है। और जब ये खुद से इख्तियार से गुलाम बन जाता है तो फिर किसी चीज में उसको कराहत नहीं आती बल्कि वो एक मोहब्बत का इजहार होता है, सही है ना। So, murid is someone who loves or who wants someone. Ghulam is someone who does not have anything on their own. Everything belongs to the master. And even if they want to do something, maybe they don't like it, but they will have to do it because they don't have anything. They don't own anything. And Shia is that person who with their own choice decides to become a ghulam or a servant of the Mawla or the master. Okay? So, these are three. Ab aap dekhen ki hum किस कैटेगरी में, हम आया मौला अली के मुरीद हैं, उनके गुलाम हैं या उनके शिया हैं। हम अभी तक ज्यादातर किधर हैं, मुरीद हैं, हमें इमाम अली से प्यार है,
हमारा इमाम अली इरादा है, अकीदत रखते हैं हम। गुलाम कब बनेंगे कि जब हर एक चीज जो मौला ने कही है उस पर अमल करें, चाहे कि हमें वो पसंद ना हो, चाहे कि हमें कराहत आए उस चीज को करने में, मुश्किल आए उस चीज को करने में, हम ना चाहते हो उस चीज को करना, लेकिन क्योंकि मौला ने कह दिया तो हमें वो करना। शिया कब बनेंगे? जब खुद इरादे से हर काम मौला का करें और कभी कोई चूं और चरा और कभी कोई कराहत और ये मुश्किल हमारे पास पेश ना हो। इमाम सज्जाद के पास बंदा आता है ना, कहता है तो आपके बहुत सारे शिया हैं। इमाम कहते हैं अच्छा, बहुत सारे शिया हैं तो अब ये तंदूर के अंदर कूद जाओ। अगर हत्ता गुलाम भी होता तो कूद जाता, भाई मौला कह रहे हैं कूद जाओ, गुलाम हूं तो चले, कराहत है, मेरी जान चली जाएगी, जल जाएंगे, राख हो जाएंगे, तंदूर में वो कूद जाता। लेकिन तंदूर में नहीं कूदा, करने लगा अच्छा ये तो बड़ी आग है, ये है वो है। तो इमाम ने अपने गुलाम को बुलाया, जो कि गुलाम था इख्तियार के साथ, गुलाम को बुलाया जो कि गुलाम था इख्तियार के साथ, यानी कौन था? शिया था। उसे कहा तंदूर में कूद जाओ, तंदूर में कूद गया। कोई उसे करात महसूस हुई, उसे कोई मुश्किल महसूस हुई, उसने कुछ कहा कि भाई इमाम मैं क्यों कूदूं ना कूदूं। अब जब वो कूद गया तंदूर में, उसके बाद इमाम ने उसके दरवाजे को भी बंद कर दिया। अब वो जो कहने वाला शिया था अपने आप को, हालांकि वो मुरीद था, वो ना गुलाम था ना शिया था, वो मुरीद था, इमाम से प्यार करता था, वो फिर बेचारा परेशान होने लगा कि ये बेचारा तंदूर के अंदर अब इसका क्या हाल होगा। इस इमाम ने तो दरवाजा भी बंद कर दिया। फिर जब वो उसकी परेशानी देखी तो इमाम ने दरवाजे को खोला और उनका शिया जो कि गुलाम बिल इख्तियार इख्तियार के साथ जो गुलाम था वो फूलों में बैठा था। सलावात पढ़ दे मुहम्मद तो इसी तरह से हम ये भी देख सकते हैं कि हम खुदा के मुरीद हैं। अब खुदा के लिए जाहिर है कि लफ्ज शिया का तो हम इस्तेमाल क्या नहीं कर सकते कि हम खुदा के शिया हैं, ये तो हम इस्तेमाल नहीं कर सकते। लेकिन अगर हम अली के शिया बन जाएं तो वो कुर्ब इलाही का मकाम हमें मिल जाएगा, जो कि इख्तियार के साथ इंसान खुदा की गुलामी में क्या आ जाता है। तो हम अभी तक खुदा के मुरीद हैं, हमें खुदा से है ठीक है, खालिक है हमारा, हमें उसके साथ मोहब्बत है, हम उसके साथ नफरत नहीं है, सही है। हम इरादा रखते हैं खुदा का कि भाई वो हमें रिस्क देगा, बीमार होंगे तो हम यूजीबुल मुफ्तवैदा दगाओ यक्शिफुस्सू पढ़ लेंगे, पांच दफा पढ़ेंगे हम ठीक हो जाएंगे, खुदा से हमें मोहब्बत है, सही है। अभी तक हम मुरीद हैं, कुछ लोग जो हैं वो गुलाम क्या बन गए हैं। वो कैसे? उन्हें नमाज अच्छी नहीं लगती, उन्हें नमाज अच्छी नहीं लगती, लेकिन वो नमाज पढ़ लेते हैं, यानी उस बोझ को उतार देते हैं कि अब क्या करें भाई, वो मालिक है, वो हमारा खालिक है, हम गुलाम है, हमारे पास कुछ है नहीं तो हम वो काम क्या कर लेंगे, और तो हमें अच्छा नहीं लगता करना, हम उसको कर ही लेंगे बिलाखरे। जैसे अभी हमने किया कि जल्दी जल्दी जो है वो फौरन फौरन दो रकत तीन रकत जो भी है चार रकत हमने फौरन फौरन पढ़ ली। हमें अच्छा तो ये लगता है ना कि हम ना करते आराम से बैठ जाते, कोई सलावात पढ़ते, कोई किसी को उनकी स्पीच को सुनते, लेकिन हमने कहा नहीं जल्दी जल्दी हमें ये काम करना है, सही है। अब हैफ तो उन लोगों के लिए, अफसोस तो उन लोगों के लिए कि जो अपने आप को मुरीद तो खुदा का कहते हैं लेकिन अभी तक हत्ता गुलाम भी नहीं बन सके, यानी किराहत के साथ मुश्किल के साथ मजबूरी के अंदर वो खुदा के फरुआत के ऊपर अभी तक अमल नहीं कर रहे, सही है ना। तो वो फिर वो तीसरा दर्जा क्या है जो कि खुदा के साथ हासिल होता है? तीसरा दर्जा ये हासिल होता है कि खुदा के जब वो शख्स जो है वो हत्ता गुलामी कर करके वो एक जगह पे पहुंचता, वो कहता देखो ये जो मैं कराहत के साथ मजबूरी के साथ खुदा की इताअत कर रहा हूँ, ये मेरे पास एक और चॉइस भी है, मैं शाकिर क्यों ना बन जाऊं। सुभान अल्लाह, यहाँ पे अब किराहत नहीं है,
तो अगर आप इन तीन दर्जों को रखना चाहें खुदा के हवाले से, तो एक मुरीद होगा खुदा का, एक गुलाम होगा और तीसरा होगा शाकिर। यानी अगर वो नमाज पढ़ेगा उसे कोई कराहत नहीं महसूस होगी बल्कि लज्जत महसूस होगी। क्यों? क्योंकि वो खुदा का शुक्र अदा कर रहा है। वो नमाज इसलिए नहीं पढ़ रहा क्योंकि मैं मजबूर हूं, कह रहा है मैं नमाज इसलिए पढ़ रहा हूं क्योंकि मैं खुदा का शुक्र अदा कर रहा हूं। मैं हज पे क्यों जा रहा हूं? क्योंकि खुदा का शुक्र अदा कर रहा हूं। मैं रोजा क्यों रख रहा हूं? क्योंकि मैं खुदा का शुक्र अदा कर रहा हूं। मैं अपनी जान को क्यों कुर्बान कर रहा हूं? जो शहादत का भी जो दर्जा है वो इंसान के लिए एक शुक्र का मकाम होगा कि खुदा है मैं इस दुनिया में आया था, मुझे कुछ नहीं था पता, तूने मुझे ये आज़ा दिए, तूने मुझे ये जिस्म दिया जिससे मैंने इन आज़ा से तेरे बारे में नॉलेज को, इल्म को हासिल किया, मैं तेरे बारे में इरादा रखने लगा, मैं तेरा मुरीद हो गया, मैं फिर तेरा गुलाम हो गया, फिर मैं उस जगह पे पहुंचा कि जहां पे मैंने कहा कि जो चीजें तूने मुझे दी हैं वो तेरी राह में मैं खर्च करता हूं। किस वजह से? कि मैं तेरा शुक्र अदा करता हूं, कि मेरे लिए शुक्र का मकाम है कि अली असगर को मैं मैदान में ले आऊं। मैं इस वजह से नहीं लेकर आया कि मैं मजबूर हूं, कि इन लोगों ने मुझे मजबूर किया, नहीं, मैं लेकर आया हूं अली असगर को मैदान में ताकि मैं पूरी कायनात को दिखा दूं कि मैं किस तरह से खुदा का शुक्र अदा करता हूं। कि ये जो 6 माह का बच्चा मुझे खुदा ने दिया है, ये खुदा ही का है और इसको मैं कुर्बान करने आया हूं। और कुर्बान किस लिए करने आया हूं? क्योंकि मैं खुदा का शाकिर हूं। जब हज़रत अली असगर शहीद होते हैं तो इमाम हुसैन के अल्फाज आप सुने, इमाम हुसैन कह रहे हैं कि खुदा है मेरे लिए ये भी आसान है क्योंकि मुझे पता है तू देख रहा है। अजीब नहीं है कि खुदाया मेरे लिए ये भी आसान है क्योंकि मुझे पता है तू मुझे देख रहा है। हाँ, वो जाना माँ के पास लेकर हज़रत अली असगर को, वहां पे इमाम हुसैन के जो अल्फाज हैं वो क्या है, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन रदम व कज़ाइही व तस्लीमन लिअम्र। खुदा मैं तेरी तरफ से ही हूँ, तेरी तरफ मुझे वापस जाना है, मैं तेरी कज़ा और कदर से राजी हो गया हूँ और मैं तेरे अम्र के सामने अपने सर को झुका चुका हूँ। ये वो आली मकाम है कि जो वाकई से सैयदुश्शुहदा कि एक बाप की हैसियत से एक 6 माह के बच्चे की मैयत को लेकर जा रहे हैं उसकी माँ के पास, लेकिन जो जुमले अदा कर रहे हैं वो ये हैं कि खुदाया मैं तेरी तरफ से हूँ, ये सब कुछ तेरा है, मैं तेरी कज़ा और कदर पे राज़ी हो चुका हूँ और मैं तेरे अम्र के सामने अपने सर को तस्लीम कर चुका हूँ, ये मेरा नजराना है, ये मेरी कुर्बानी है। हाँ, बाप का दिल है, नजराना है, कुर्बानी है और बाप का दिल है कि बेटा अली असगर जैसा मासूम है, अब इसको लेके जाना है उस माँ के पास। यानी बारहा मैं अपने जहन में तसव्वुर करने की कोशिश करता हूँ कि ये जो इमाम हुसैन ने हज़रत अली असगर को करबला की रेत में सुलाया, माँ खड़ी है, बाप खड़ा है, ये किस तरह से कितना अजीब जनाजा है ना, कि खेमे के पास है माँ और बाप और कोई नहीं, गर्दन 6 माह के बच्चे की छिदी हुई है खून और जो कब्र बनाई जा रही है, एक अजीब जनाजा है दुनिया का। लेकिन फिर मैं जब इस चीज को तसव्वुर करने की कोशिश करता हूं, मैं कहता हूं कि मौला वो वक्त ऐसा था कि जब सकीना को इमाम सज्जाद ने दफन किया, वही माँ है ना जिसने अली असगर को अभी दे दिया, लेकिन इस माँ के हाथ अभी बंधे नहीं हुए, अभी गुर्बत है लेकिन उस तरह से नहीं कि शाम का जिंदान हो कि जहां पे हाथों को बांधा गया हो, जिस बेटी के पास बाबा का कटा हुआ सर लाया गया हो और भाई के पास और कुछ ना हो सवाए अपने हाथों से कि उसकी कब्र को खोदे।
ये जनाजा कितना अजीब है तारीख का। वो जो जिंदान था वो एक खराबा था, एक घर था जिसकी की छत टूटी हुई थी और उसकी दीवारें कभी भी वो सराब पे गिर सकती थी। इस जगह पे जहां पे इमाम सज्जाद ने हजरत बीबी सकीना को दफन किया, जो अपने हाथों से कब्र को खोदा है, अगर आप इस चीज को तसव्वुर करना चाहें, एक बहुत ही ज्यादा मुश्किल तसव्वुर है जो इंसान अपने जहन में नहीं ला सकता। लेकिन अगर आप लाना चाहें तो कैदियों को तसव्वुर करें जिनके हाथ बंधे हुए हों, छोटे छोटे बच्चे हों, रसूल की बेटियां हों, सब इर्द गिर्द जमा हुए हों, इमाम सज्जाद रो रहे हों, बीबी जैनब रो रही हों, सकीना गिरी हुई हो, इमाम हुसैन का कटा हुआ सर पास पर आओ, इमाम सज्जाद के हाथ बंधे हुए हों और अपने हाथों से नाखूनों से उस कब्र को खोदे। ये मां जब काफला चला था तो ये क्यों नहीं उठ सकी उस कब्र से, क्यों बीबी सकीना की कब्र पे मां ने अपने चेहरे को रख के अपने आंसुओं से कहती थी कि मैं किस तरह से चली जाऊं, ये रिहाई किस तरह की है, मेरी बेटी जिंदान के अंदर है, मेरा छोटा बच्चा अली असगर कर्बला के मैदान में, मैं किस तरह से वापस चल जाऊं, क्या है मेरे पास वापस जाने के लिए। खुदा अली असगर की माँ के दिल का सदका, उनके आंसुओं के सदका, उनकी छोटी सी बच्ची सकीना का सदका, मेरे मौला ये हम सारे सदके तुझे देते रहते हैं क्योंकि हमें ये उम्मीद है कि किसी ना किसी दिन मेरे मौला तो हमारी दुआ को सुनेगा, किसी ना किसी दिन हमारे दिल मुनकलिब होंगे। खुदाया हमारे दिल टूट चुके हैं, खुदाया इमाम जमान को जल्द से जल्द ले आ, हम तुझे वास्ता दे दे के थक गए, मेरे मौला तू इमाम जमान को ले आ, अगर हमारी आंखों ने इमाम जमान सातुसम का चेहरा नहीं देखा तो हमसे बदबख्त और ज्यादा इंसान कौन होगा जो उनके जमाने में जिंदगी करके इस दुनिया से चला गया। खुदाया शुहदा के दर्जात को बुलंद कर, खुदाया उस राह को रिहाई दे, खुदा हमें तौफीक दे कि हम तेरी मार्फत हासिल कर सकें, खुदाया हमारे आपस के इख्तलाफात को ख़त्म कर, खुदाया हमें मार्फत के दर्जात को सीखने उनके ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमा, खुदाया इनकलाब इस्लामी की हिमायत कर, राहबर मौसम को अपने ज़मान में रख, महाराजाओं के साया हमारे सर पर सलामत रख, मातम हुसैन।